Hello everyone, my name is Madhushree Dutta and I've qualified CSIR in December 2019 with an All India rank of 55. Today in this video, I would be talking to you about my journey towards getting it with the correct strategic plan. So growing up as a person, I had two major focuses in my life. First, to be as a learner as always and open to learning new things in whatever way is possible. And the second was to be financially independent. I know most people could relate me on this. So, long story short, after graduating from my postgrad school, I sat back one day to make few crucial decisions about my life, especially in terms of my career. But while I was in the state of dilemma, what I wanted from my life, whether to opt for the job or to go to the research field, the December session exams were already knocking at my door. So I went to the examination hall with mediocre preparation and the net result was zero. After the results were flashed out, I went into the self-introspection. I was trying to figure out what was wrong with me. And parallelly during those days, there were a lot of things running on my personal life, which was emotionally very exhausting for me. So I decided that instead of making myself confined within the four walls of my room, I should go out and explore this field. So I joined as a research assistant in one of the esteemed institution for 2 years. During those 2 years, I got exposure, I learned about the things, and financially it was very helping for me. And it made me so well acquainted with the research aptitude that I felt confident about myself. So after spending 2 years over there, one fine morning, I was scrolling through my news feed and I came across the Unacademy app. I immediately installed it and started exploring it. Of spending like 2 to 3 weeks over there, I came across my mentor, Mr. Virendra Singh sir. He is a gem of a person. Like, his basic is so strong that he made my basic strong too, that anything that I built over it immediately turned into a mansion. His passion for teaching took me more closer to my dreams. Apart from being in an academy, he also runs his private institute named as Smart Learning Academy, where he provides all kind of test series, codes, tricks, which are highly recommendable. Do explore it sometime. And that was my journey on academy for 9 months during my preparation phase. So I want my viewers to take from this video basically 5 things. First would be, if you are in the preparatory phase and if you are in your master, better start preparing from now instead of doing it later. Second would be, always be patient, because there would be days where you feel that your efforts are not recognized. There would be the days where you feel like giving up. So always stay patient. My third would be that instead of going thoroughly through the standard books, root through their pictures, diagrams, fruit notes, and especially the Google images are very helpful. And the fourth would be, always make super handy notes, because those are very beneficial during the last few months of your revision phase. And the fifth and the most important is, never cut yourself from the social circle. Instead, create a small world within this big world, which would involve your confidence, your favorite people who believe in you. So today I'm signing off from this video with a small quote which says that there would be disbelievers, there will be naysayers, and there will be you one day proving them wrong. Always stay motivated and be kind. Thank you. हेलो दोस्तों, मेरा नाम रमीत कौर है. मेरा एंट्री स्कोर इन CSIR 96.896% है. मेरा ऑल इंडिया रैंक इन AIR-120 है. सबसे पहले, किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप वो एग्ज़ाम क्यों क्वालिफाई करना चाहते हैं और आपका पर्पज़ क्या है. किसी को अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है,
किसी को लेक्चरशिप में जाना है, तो किसी को पीएचडी में जाना है, सबके पर्पस क्या हैं अलग अलग हैं। अब बात ये आती है कि मैंने अपनी प्रिपरेशन कब कहाँ और कैसे स्टार्ट की। तो मैंने अपनी प्रिपरेशन जून 2019 में स्टार्ट की और मैंने जुलाई 2019 में एज ए लेक्चरर मैंने फुल टाइम जॉब को ज्वाइन किया। अब मैंने अपने टाइम को कैसे मैनेज किया, मुझे कॉलेज टाइमिंग और अप डाउन की टाइमिंग को मिला के 12-13 घंटे लग जाते थे, तो मैं मेनली बस टाइम में पढ़ा करती थी। मेरा जो मेजर फोकस होता था वो होता था प्रैक्टिस के ऊपर। इसके अलावा मैं अन अकेडमी पर वीरेंद्र सर के लेसन देखा करती थी। वीरेंद्र सर के जो लेसन हैं वो मोर देन इनफ है इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए। अगर आप सिर्फ और सिर्फ वीरेंद्र सर के लेसन को भी देख लेते हैं तो भी आप इस एग्ज़ाम को इजली क्रैक कर सकते हैं। आपको किसी भी स्टैंडर्ड मटेरियल, किसी भी स्टडी मटेरियल की तरफ भागने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप भी अन अकेडमी प्लस को ज्वाइन करें और अपना एग्ज़ाम ईजली क्रैक करें। इसके अलावा मैंने स्मार्ट लर्निंग अकेडमी की टेस्ट सीरीज को ज्वाइन किया हुआ था। फाइनल एग्ज़ाम में 8 से 10 क्वेश्चन ऐसे थे जो कि टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन से मेल खाते थे, यानी कि जो क्वेश्चन का लेवल था बहुत अच्छा था। मैं भी आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप टेस्ट सीरीज को भी ज्वाइन करें और आप अपनी जो प्रैक्टिस का लेवल है उसे आप बढ़ाएँ। अब स्टूडेंट्स की डिफ़िकल्टीज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि स्टूडेंट्स को अपने प्रिपरेशन के दौरान कौन कौन सी डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले डिफ़िकल्टी ये आती है कि वो कौन सी यूनिट को प्रिपेयर करें और कितनी यूनिट को प्रिपेयर करें। तो मैं उन्हें यही सजेस्ट करूँगी कि आप मैक्सिमम 10 से 11 और मिनिमम आप 8 यूनिट को टारगेट करें, क्योंकि आप जितनी ज़्यादा यूनिट्स को टारगेट करोगे आपके सिलेक्शन के चांसेस उतने ही ज़्यादा होंगे। सी सेक्शन में कई बार ऐसे होता है कि एक क्वेश्चन ही 2 यूनिट को कंबाइन करके बनाया जाता है, यानी कि आप अपना जो मेजर फोकस है वो आप मैक्सिमम यूनिट को टारगेट करने की तरफ करें। इसके अलावा स्टूडेंट्स की ये दिक्कत होती है कि वो पढ़ते तो सारा है लेकिन उन्हें याद नहीं रहता। 14-14, 15-15 घंटे के पढ़ने के बाद भी उनका एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हो रहा। देखिए, क्वांटिटी मैटर नहीं करती, क्वालिटी मैटर करती है। इसका मतलब ये है कि आपका जो पढ़ने का तरीका है वो बिल्कुल भी सही नहीं है। आप चीज़ों को पढ़ तो रहे हो लेकिन उसे डिटेन नहीं कर पा रहे। आपको क्या करना है, मान लीजिए आप कोई वीडियो देख रहे हो या किसी स्टडी मटेरियल या बुक से पढ़ रहे हो, तो आपको पढ़ने के बाद क्या करना है, आपको उस वीडियो को या उस स्टडी मटेरियल को साइड में रख देना है और अपने मन में रिकॉल करना है कि आपने क्या क्या पढ़ा था। आपके मन में साइकिल बननी चाहिए। मान लीजिए पहली बार आपको 30% याद आ रहा है, दूसरी बार आपको 60% याद आ रहा है, तीसरी बार आपको 90% याद आ रहा है और चौथी बार आपको 100% याद आ रहा है, यानी कि रिकॉर्डिंग आपको तब तक करनी है जब तक आपको 100% याद ना जाए। अब स्टूडेंट्स का मानना ये है कि वो क्वेश्चन तो सारे अटैम्प्ट करके आ रहे हैं लेकिन उनके मैक्सिमम मार्क्स नेगेटिव मार्किंग में जा रहे हैं, तो आपको नेगेटिव मार्किंग से डरने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप उससे लड़ें। मान लीजिए अगर आपके सी सेक्शन में एक क्वेश्चन आपका गलत हो रहा है तो आपको कभी ये नहीं कहना कि आपके 4 मार्क्स चले गए, आपको नेगेटिव मार्किंग को इंक्लूड करके कहना कि आपके 5 मार्क्स चले गए। कभी भी कट ऑफ के पीछे ना भागें, हमेशा ये कोशिश करें कि आपके मार्क्स कट ऑफ के ऊपर ही जाएं, खुद के ऊपर भरोसा करें, क्योंकि अगर आप खुद के ऊपर भरोसा नहीं करेंगे तो कोई तो क्या ही करेगा। अब स्टूडेंट का ये क्वेश्चन होता है कि वो 6 महीने में अपनी प्रिपरेशन कैसे करें, तो देखिए आपको उसके लिए क्या करना है। अगर आप 9 यूनिट को टारगेट करके चल रहे हैं तो पहले 3 मंथ में आपको ये कोशिश करनी है कि जितना भी आपका स्टडी का पोर्शन है आप उसे कंप्लीट कर लें। अगर मान लीजिए आप 9 यूनिट को टारगेट कर रहे हैं तो आपका ये अप्रोच होना चाहिए कि आप 10 डेज दें 1 यूनिट को। तो डेली आप क्या करें, पहले सबसे पहले आप स्टडी करें, फिर आप प्रैक्टिस करें और फिर आप रिकॉलिंग करें, फिर उसके बाद आपके पास 3 मंथ बच जाएंगे। 3 मंथ में आपको क्या करना है, पहले 2 महीनों में आपने प्रैक्टिस करनी है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की जितनी आप कर सकें, फिर लास्ट के 1 मंथ में आपको रिकॉलिंग प्लस आपको प्रैक्टिस करनी है। एक प्रिपरेशन तो हम 6 मंथ की ड्यूरेशन के दौरान करते हैं और एक प्रिपरेशन हमें एग्ज़ाम ड्यूरेशन में अपने टाइम को कैसे मैनेज करना है उसके लिए करनी होती है। आप सभी को पता है हमारे एग्ज़ाम में 3 सेक्शन होते हैं, ए, बी और सी। आपको पता है हमें सी सेक्शन में 75 में से 25 क्वेश्चन करने होते हैं। तो सबसे पहले क्या करें, आप सारे के सारे क्वेश्चंस को आप स्क्रीन कर लें। एक बार स्क्रीन करने से आपको ये पता लग जाएगा कि आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं, फिर आप क्वेश्चन को सोल्व करना स्टार्ट करें। मान लीजिए इस मेथड से आपके 20 क्वेश्चन आपके सोल्व हो रहे हैं और 5 नहीं हो रहे, फिर आपको उन क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करना है जिसमें आप 100% श्योर नहीं हो। फॉर एग्जांपल आपके पास 2 क्वेश्चन हैं, एक क्वेश्चन में आप 80% श्योर हैं और दूसरे क्वेश्चन में आप 50% श्योर हैं,
तो आपको फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करना है जिसमें आप 80% श्योर हो। तो इससे आपको क्या बेनिफिट होगा, जो आपके मार्क्स नेगेटिव में जा रहे थे उसके चांसेस क्या हो जाएंगे, बहुत कम हो जाएंगे। इसी वे में आपको बी और ए सेक्शन को आपको टारगेट करना है। अगर आप इस तरीके से अपने आप जो एग्ज़ाम है करेंगे तो आपका टाइम भी बहुत ज़्यादा सेव हो जाएगा। आपको एग्ज़ाम में क्या करना है, तीन मेथड यूज़ करने हैं। सबसे पहले कॉमन सेंस, फिर बेसिक नॉलेज आपकी, और फिर ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड। कुछ क्वेश्चन में आप ये कोशिश करें कि आप ऑप्शंस के थ्रू मूव ऑन करें, और कुछ क्वेश्चंस में आपको ये ध्यान देना होता है कि उन्होंने पूछा क्या हुआ है। कई बार उन्होंने हमें करेक्ट स्टेटमेंट पूछी होती है और हम इनकरेक्ट लगा के आ जाते हैं। अब देखिए, स्टूडेंट का नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि उस स्टैंडर्ड बुक को कैसे पढ़ें। आप सभी को पता है स्टैंडर्ड बुक्स में आपको डायग्राम दिए होते हैं, तो आपको पहले क्या करना होता है, आपको जो बुक्स में डायग्राम्स दिए होते हैं आपको पहले उनको रीड ऑन करना होता है। अगर आपको समझ में आता है तो अच्छी बात है, अगर आपको समझ में नहीं आता तब आप उसकी थ्योरी पढ़ें। पहले ही आप उसकी थ्योरी पढ़ने ना बैठ जाएं, इससे क्या होगा आपको बहुत ज़्यादा टाइम सेव हो जाएगा। फिर उसके बाद बात आती है कि स्टूडेंट्स अपनी प्रिपरेशन के दौरान क्या क्या गलती करते हैं। पहली गलती तो वो ये होती है कि वो अच्छे से अपनी प्रिपरेशन नहीं करते, यानी कि वो रिकॉलिंग नहीं करते। दूसरी बड़ी गलती ये करते हैं कि वो कम यूनिट को टारगेट करते हैं। अगर आप बहुत कम यूनिट को टारगेट करोगे तो आपके जो सिलेक्शन के चांसेस होते हैं वो बहुत कम हो जाएंगे। तीसरी बड़ी गलती स्टूडेंट्स ये करते हैं कि वो खुद के ऊपर भरोसा नहीं रखते। खुद के ऊपर भरोसा रखना एक बहुत ही नेसेसरी फैक्टर होता है किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए। इसके बाद बात आती है कि इसके लिए टिप्स क्या हो सकते हैं, जो आप गलतियाँ कर रहे हो उसके लिए टिप्स क्या हो सकते हैं। सबसे पहले आप खुद के ऊपर भरोसा रखें। अगर आप कॉन्फिडेंट होंगे तो अगर आपका मतलब अगर आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं भी हो पा रहा तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मान लीजिए सी सेक्शन में 75 क्वेश्चन होते हैं, अगर आपसे क्वेश्चन नहीं भी बन पा रहा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपके पास 74 क्वेश्चन और भी हैं। तो आपको इस पॉजिटिव वे में सोचना है। फिर दूसरी बात ये आती है कि आपको रिकॉलिंग करनी है। जितनी ज़्यादा आप रिकॉलिंग करोगे उतने ही ज़्यादा आपके माइंड में वो चीज़ रिटेन रहेगी, क्योंकि स्टूडेंट्स ये करते हैं, पढ़ते तो रहते हैं सारा कुछ लेकिन वो अपने माइंड में रिटेन नहीं कर पाते। यही उनकी जो एग्ज़ाम क्वालिफाई ना करने का सबसे बड़ा कारण होता है। अंत में मैं दो पंक्तियाँ कहते हुए विदा लेना चाहूँगी। सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हों, सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हों जिन्हें छत तक जाना है। मेरी मंजिल तो आसमां है, रास्ता मुझे खुद बनाना है। मंजिल तक पहुँचने से पहले रुक जाएं मेरे कदम, ये मुझे बिल्कुल भी गवारा नहीं। फैसला होने से पहले हार कैसे मानूं, जग अभी जीता नहीं, मैं अभी हारूं। धन्यवाद। CSIR नेट क्रैक करने का फॉर्मूला है कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिकली समझना। बीइंग इन ऑल इंडिया रैंक होल्डर, मैं वीरेंद्र सिंह बनाऊंगा आपके CSIR नेट प्रिपरेशन को आसान। डाउनलोड द अनअकैडमी लर्निंग ऐप एंड यूज द कोड वीरेन अपनी प्लस सब्सक्रिप्शन पर 10% ऑफ पाने के लिए।